दादा ये क्या है? एक और स्लाइम। स्लाइम अभी इस पे कमेंट कीजिएगा। हाँ ये भैया की तरफ से है। पता क्या है ये? लूडो नहीं, कलर्स। खोलो इसे, देख बाद में खोलोगी। मैंने डॉल लग दिया है। डॉल है, ध्यान से उसके बाल मत लगा देना, डॉल से गंदी हो जाए डॉल। ये वाला खोलो पहले, ये वाला बैग वाला, ये वाला। हाँ अरे दादा रे, अरे ये भी सेम है। हमें तो भी कौन सा सेट? देखिए मुझे बहुत सारे टिप्स मिले हैं। वाह, ये सब देखें क्या क्या है। ये लॉलीपॉप वाला कलर है, ये टेंट है, ये भी चलाएंगे, ये